हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर प्राची और आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कफ़ के बारे में। तो कफ़ या इसको हम खांसी भी बोलते हैं। कफ़ जो होती है वो हमारी बॉडी की एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होती है, मीन्स इसको हम डिफेंस मैकेनिज्म भी कह सकते हैं। अगर हमारी बॉडी में कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स या कोई भी बाहरी बैक्टीरिया, वायरस या कुछ भी हमारी बॉडी में एंटर करते हैं और वो हमारे सीधे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट हमारे ट्रैकिया में जमा हो जाते हैं, तो बॉडी एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म स्टार्ट करती है जिसको हम कफ बोलते हैं या खांसी बोलते हैं। ये एक बॉडी का रिस्पॉन्स होता है, रिफ्लेक्स होता है। जो भी बैक्टीरिया, वायरस बॉडी में एंटर किए हैं उनसे खुद को बचाने के लिए, उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए। जो कफ होती है वो 2 टाइप्स की होती है। अकॉर्डिंग टू सेवियरिटी कफ 2 टाइप्स की होती है, मीन्स इसको हम एक्यूट और क्रोनिक 2 टाइप्स में डिवाइड करते हैं। अगर आपकी कफ 7-8 दिन से है और सही नहीं हो रही है, 15 दिन भी हो गए हैं, मीन्स अगर 1 महीने से कम है, तो ये इसको हम एक्यूट स्टेज में रखेंगे। अगर आपकी जो खांसी है वो आपको 1 महीने से भी ज़्यादा हो गया है या 2 या 3 महीने हो गए हैं तब भी आपकी खांसी सही नहीं हो रही है, तो इसको हम क्रोनिक स्टेज में रखेंगे। मीन्स अगर एक्यूट स्टेज है, 1 महीने से कम हुआ है, तो ये एक्यूट स्टेज में आएगी। और अगर 1 महीने से ज़्यादा हो गया है या 2 या 3 महीने हो गए हैं, आप इसका काफ़ी ट्रीटमेंट ले रहे हैं, आपने काफ़ी सारी मेडिसिन ट्राई की हैं, बट फिर भी आपकी खांसी सही नहीं हो रही है, तो इसको हम क्रोनिक स्टेज में रखेंगे। जो एक्यूट स्टेज की कफ है, मीन्स जो एक्यूट कफ है वो होती है अगर नॉर्मली कोई बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन होता है या वेदर चेंजेस होते हैं, मौसम बदलता है। इस टाइम वैसे भी ये बारिश का मौसम चल रहा है, तो नॉर्मली वायरल इन्फेक्शन से सभी को कफ हो जाती है, खांसी हो जाती है। तो जो वायरल इन्फेक्शन से खांसी होती है उसको हम एक्यूट कफ बोलते हैं। और जो क्रोनिक कफ होती है उसमें जितनी भी सारी कोई भी बीमारियां होती हैं वो सारी क्रोनिक कफ में आ जाती हैं। जैसे कि एक डिसीज़ होती है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज़, तो ये जो मेनली है वो क्रोनिक कफ को प्रोड्यूस करती है। और साथ ही साथ अगर आप काफ़ी स्मोकिंग करते हैं या स्मोकिंग के हैबिचुअल हैं तो भी ये आपकी क्रोनिक कफ में ही आएगा। जो कम से कम 3 महीने या 3 महीने से ज़्यादा भी आपको खांसी आ रही है और वो सही नहीं हो रही है, तो ये सारी जो भी बीमारियों के कारण कफ होती है उसको हम क्रोनिक स्टेज में रखेंगे। या फिर जो भी ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरियल का इन्फेक्शन होता है वो भी क्रोनिक कफ में ही आएगा। एक्यूट कफ जो है मेनली अगर आप 3 to 5 डेज़ भी अगर ये मेडिसिन लेते हैं या ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपकी जल्दी सही हो जाती है। बट क्रोनिक कफ, चूँकि जो क्रोनिक कफ होती है वो रेस्पिरेटरी में काफ़ी अंदर तक उसका इन्फेक्शन हो जाता है, तो इसलिए वो उसको ठीक होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और अगर इसका कोई अदर कॉज है या फिर आपको एलर्जी है किसी चीज़ से, किसी को पॉल्यूशन से एलर्जी होती है, तुरंत उसको कफ आने लगता है, खांसी आने लगती है, या फिर किसी को पॉलन से एलर्जी होती है, किसी को एग की एलर्जी होती है, या किसी को फूड स्मेल से एलर्जी होती है, किसी को, मतलब हर किसी को अलग अलग टाइप की एलर्जी होती है। अगर ये है तो फिर इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा ठीक होने में, और इसके लिए स्पेसिफिक मेडिसिन आती है। जो भी एलर्जी है, हर एलर्जी की अलग अलग दवा होती है। अकॉर्डिंग टू टाइप्स, कफ 2 टाइप्स की होती है। इसको हम ड्राई कफ में डिवाइड करेंगे एंड वेट कफ। तो जो ड्राई कफ होता है उसमें हम सूखी खांसी भी बोलते हैं, उसमें सिर्फ खांसी आती है, खांसी के साथ बलगम नहीं आता है। बट जो वेट कफ होती है उसमें खांसी के साथ बलगम भी आता है। तो ये हो गई हमारी अकॉर्डिंग टू टाइप्स, ड्राई कफ एंड वेट कफ। तो अगर आपको ये कफ है या वायरल इन्फेक्शन से कफ है, ये वेदर चेंजेस से खांसी हुई है, तो इसका आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले सकते हैं। या आपको काफ़ी पुरानी खांसी भी है किसी डिसीज़ की वजह से, तो उसका आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए। तो अब बात कर लेते हैं होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की, कि इसके लिए अगर आपको खांसी आ रही है तो इसके लिए आप क्या होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट तो जो है वो आपको थोड़ा सा प्रिवेंशन करना है कि जो भी आपको अगर किसी चीज़ से एलर्जी है आपको उससे थोड़ा सा दूर रहना है, क्योंकि अगर आप वो उसका पॉजिटिव एजेंट ही है, अगर आप उसके संपर्क में जाएंगे तो आपकी खांसी बढ़ जाएगी। तो आपको कोशिश करना है कि आप उससे हमेशा थोड़ा सा दूरी बना के रखें। और जो होम्योपैथिक मेडिसिन की बात कर रहे थे तो वो लेना है आपको, R9 ड्रॉप आती है डॉक्टर ट्रैकवेक की, तो वो आपको लेना है। वो आपको लेना कैसे है, 10 ड्रॉप्स थोड़े से पानी में आपको लेना है और दिन में 4 से 5 बार आपको इसको लेना है। ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इससे अगर आपकी एक्यूट कफ है, मीन्स अगर आपको 10 या 15 दिन से या इससे भी कम इतने टाइम से खांसी है, तो ये आपकी 4 या 5 दिन में, ज़्यादा से ज़्यादा 6-7 दिन में आपकी खांसी सही हो जाएगी।
अगर आपकी एक्यूट कफ है तो इसको आपको दिन में 4 से 5 बार लेना है, मीन्स 10 ड्रॉप्स थोड़े से पानी में दिन में 4 से 5 बार लेना है। बट अगर आपकी क्रोनिक कफ है तो आपको सिर्फ दिन में 3 बार ही लेना है। तो ऐसा आप कीजिए, इससे आपको जो खांसी की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। अगर आप मेरा चैनल बनाए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे जो भी मेरा न्यू वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। मिलते हैं ऐसे ही एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ, बाय बाय।